नमस्ते दोस्तों। आज का आसाराम लिया शब्द धीण ये तरह मतलब हुआ खींच खींच देनी। और दूजा और से जे कोई एड़ा बंदा हो ना तेने जे कल ले पूरे घर चलाई रहा हो ना ते जो भी बोला है बोले वो घर चलाने कट्ठे बड़ी भाई धीण दी ती ते हो ता आज का आसाराम लिया शब्द धीण मतलब खींचना। तू साखा क्या बोला धीण देने दस वाला।